हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं अवंतिका मिश्रा स्वागत करती हूँ आपका केयरिंग रेमेडीज पर। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि छोटे बच्चों की खांसी और कफ की जो प्रॉब्लम होती है वो बहुत ही ज़्यादा बच्चों को परेशान कर देती है, जिसकी वजह से बच्चा जो है वो रात रात भर सो नहीं पाता है एंड साथ ही साथ उसके पेरेंट्स को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। पेरेंट्स भी बच्चे के नहीं सो पाते हैं रात भर बच्चे को तकलीफ में देख करके। तो इसलिए आज के वीडियो में मैं आपके लिए ऐसे 2 टिप्स लेकर के आई हूँ, जिनको कि अगर आप फॉलो करती हैं तो आप अपने बच्चे की जो खाँसी की प्रॉब्लम है, जो कफ की समस्या है, उसको बहुत ही आसानी से दूर कर सकती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि 0 से लेकर के जो 6 मंथ के बच्चे होते हैं, उनको अगर रात में खाँसी या फिर कफ की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, बहुत ज़्यादा खाँसी आ रही है, तो आप क्या करें ऐसा जिससे कि बच्चे की खाँसी जो है वो चुटकियों में दूर हो जाएगी। तो जो 0 से 6 मंथ के बच्चे होते हैं, उनको अक्सर ये प्रॉब्लम होती है ठंड के मौसम में। तो बार-बार ऐसा हो जाता है कि बच्चे को रात के टाइम बहुत ज़्यादा खाँसी होती है, कफ होता है, जिसकी वज़ह से बच्चा बार-बार खाँसता है और सो नहीं पाता है। तो आपको करना ये है कि बच्चे की जो माँ है, उसका जो ब्रेस्ट मिल्क है, उसको 1 चम्मच में आपको ले लेना है और उस चम्मच में आपको जो आपने जो मिल्क लिया है, उसको हल्का-सा गैस पर दिखाना है, गरम करना है मतलब। और गरम करने के बाद में उसमें हल्का-सा एकदम 1 चुटकी से भी आपको कम सेंधा नमक ऐड करना है और वो आपको अपने बच्चे को पिला देना है। आपको ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि दूध को आपको बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, आपको हल्का-सा गुनगुना ही करना है एंड उस गुनगुने दूध में ही आपको हल्का-सा सेंधा नमक, एकदम चुटकी से भी कम सेंधा नमक को ऐड करना है, मिला लेना है अच्छे से और फिर आपको वो अपने बच्चे को पिला देना है, जिससे कि बच्चे की जो खाँसी की समस्या है वो बहुत ही जल्द दूर हो जाती है। अगर आप दिन में 2 से 3 बार बच्चे को ये पिलाते हैं तो 1 से 2 दिन में ही बच्चे की जो खाँसी है वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। इसके अलावा एक जो दूसरा टिप है मेरा आपके लिए, वो ये है कि आपको अपने बच्चे को तुलसी का रस देना है। वो भी आपको बच्चे की जो माँ है उसके ब्रेस्ट मिल्क में ही देना है। जैसे कि मैंने आपको इसमें बताया है, उसी तरीके से आपको 1 चम्मच में ब्रेस्ट मिल्क ले लेना है और उसमें आपको तुलसी के पत्ते का जो रस रहता है, उसको आपको 1 से 2 बूँद मिला लेना है और हल्का-सा गुनगुना करके और वो बच्चे को पिला देना है। ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि जो आप तुलसी का पत्ता ले रहे हैं, वो अच्छे से आपको वॉश कर लेना है, साफ-सुथरा होना चाहिए। उसके बाद ही आप उसका रस निकालिए एंड उसको आपको हल्का-सा गुनगुना ही करना है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। बच्चे को आपको दिन में 2 से 3 बार इसको देना है। दोनों ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। मैंने खुद अपने बच्चे पे ट्राई किया है, इसीलिए मैं आपको ये सजेस्ट कर रही हूँ। ये 0 से लेकर के 6 मंथ तक के ही बच्चों के लिए नहीं है, बल्कि आप बड़े बच्चे जैसे 1 साल तक के जो बच्चे होते हैं, उनको भी ये पिला सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है खाँसी के लिए। इसको अगर आप 1 से 2 दिन ट्राई करते हैं, यूज़ करते हैं, तो 2 दिन में ही बच्चे की खाँसी जो है बहुत ज़्यादा आराम बच्चे को मिल जाता है और खाँसी दूर हो जाती है। तो आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए एंड अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर ज़रूर करिएगा मुझे कमेंट बॉक्स में बता कर के। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।